क्या आप जानते हैं जब कोई साउंड बनता है जैसे क्लैप या स्पीकर का म्यूजिक, वो हवा के पार्टिकल्स को हिला देता है। ये वाइब्रेशन पार्टिकल टू पार्टिकल पास होती है जिसे हम कहते हैं प्रोपेगेशन ऑफ साउंड वेव्स। साउंड वेव्स लॉन्गिट्यूडनल होती है, मतलब पार्टिकल्स आगे पीछे होते हैं लेकिन एनर्जी आगे बढ़ती है। इस प्रोसेस में कंप्रेशन और रिफ्लेक्शन बनता है। एक जगह पार्टिकल्स पास, दूसरी जगह दूर। साउंड ट्रैवल करने के लिए मीडियम चाहिए, हवा, पानी या सॉलिड जैसे। वैक्यूम में साउंड नहीं जा सकता, इसलिए स्पेस में कोई आवाज नहीं होती। तो याद रखो, बिना मीडियम साउंड वेव रुक जाती है। और ऐसे ही फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।